हेलो आमार श्रोता बंधुला आज ग्या मी तुमादे जे टिप्स्टे कथा बोलबो सेटी होच्चे रखते शुगार कमाते शहेता कोड़बे डी मार भिनेगार की भावे जिने नाव बर्तो मने डायाबेटिस बेस महमारी आकार धारन कोड़े छे काईक्स्रोम ना करा सठीक खात दोफास मेने ना चला इत्तादी रखतेर शुगार बारिये देवार अन्नो तमो किचु कारोन डायाबेटिस होले तो चिकिस्षकेर परमस्र निये अबोश्वई जिवन जापन कोड़े तबे एक टी घरोव अपवाई रोए छे जे टी रखतेर शुगार के कमाते काच कोड़बे आर विशक गोर परमस्र निये एटी बातलिये दिच्चे सास्त विशयो वेबसाइट हेल्दी फूट डीम डीम तो आमरा प्राई शबाई खाए एटीम खावार एक टी भीन्नो पद्धोती रखतेर शुगार कमाते काजे देवे आर्षुन जानी पद्धोती डीकिंग बीकेल बैला एक टी डीम सेद्ध कोरून खोशा छारिये काटा चामच दिये डीमेर गाये किचु छिद्र कोरून एर पर एक टी पात्रे डीम निन एबं एते भीनेगार मिशिये सारा राथ रेखे दिन परेद दिन शकाले उस्नो पानी संगे एई डीम टी खान पोती दिन एटी कोरून विशोग गोड़ा बलेन पोती दिन एबाबे डीम खेले रकते शुगार कमबे शो बंदुरा एर रोईलो आज गेट्टी आसा कोरी बेश भालो लेगे चे जोदी भालो लेगे था के अबसुई एक्टा लाइक्स देबाउं सब्सक्राइब दियो धुन्न बाद बंदुरा हैलो आमार सुरता बंदुरा आज ग्या मी तुमादे जेई टिप्स्टे कथा बोलबो सेटी होच्चे रकते शुगार कमाते शहेता कोरबे डी मार भिनेगार की भाबे जेने नाओ बर्तो मने डायाबेटिस बेश महमारी आकार धारन कोरे छे काईक्स्रोम ना करा सठीक खात दोफास मेने ना चला इत्तादी रकतेर शुगार बारिये देवार अन्नो तमा कीचु कारण डायाबेटिस होले तो चिकिस्षकेर परमस्र निये अबोश्वय जिबन जापन कोरबेल तबे एकटी घरोव अपए रोए छे जे टी रकतेर शुगार के कमाते काज कोरबे आर विशग्गर परमस्र निये एटी बातलिये दिच्चे सास्त विशयक वेफसाइट हेल्दी फूट डीम डीम तो आमरा प्राई शबाई खाए ए डीम खावार एकटी भीन्नो पद्धोती रकतेर शुगार कमाते काजे देवे आर शुन जानी पद्धोती डी की बीकेल ब्याला एकटी डीम सेद्ध कोरून खोसा छारिये काटा चामच दिये डीमेर गाए कीचु छिद्र कोरून एर पर एकटी पात्रे डीम निन एबं एते भीनेगार मिशिये सारा रात रेखे दिन परेद दिन शकाले उस्नो पानी संगे एई डीम टी खान पोती दिन एटी कोरून विशक गोड़ा बलेन पोती दिन एबाबे डीम खेले रकते शुगार कमबे शो बंदूरा ए रोईलो आज गेट टीप आसा कोड़ी बेश भालवे लेगे चे जोदी भालवे लेगे था के अपसोई एकटा लाइक देबाओ सब्सक्राइब दियो धन्यबाद बंदूरा भालवे त MASच इंप पच्छा एंजका ।